अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं एक बेहतरीन क्वालिटी का मिल्क चिलर। इसको आप दूध की चिलिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, ठंडा करने के लिए, या पानी के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सी जगहों पे इसको पानी को ठंडा करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इस टाइम जो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर चिलर देख रहे हैं, ये बेसिकली 100 और 200 लीटर कैपेसिटी में। इसके अंदर हमारे पास इससे बड़े 300, 400, 500, 1000, 2000 लीटर तक के चिलर भी हम आपको बनाकर तैयार करके दे सकते हैं। हमारे चिलर की खास बात यह है कि इसके अंदर हम जहाँ पे भी इंटरनल, जहाँ पे आपका दूध या पानी होना है, वहाँ पे हम इसके अंदर प्योर फूड ग्रेड चादर का इस्तेमाल करते हैं। बाहर वाली साइड पे भी स्टेनलेस स्टील होता है जो कि जंग से पाक रहता है, बट वो पाकिस्तानी 201 ग्रेड के अंदर तैयार किया जाता है। इसके अंदर जो कंप्रेसर होता है वो काबली इसके अंदर हम इस्तेमाल करते हैं, जो कि बेहतरीन क्वालिटी का होता है। 1 साल की उसकी हम गारंटी देते हैं, जो पाकिस्तान में बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं हुआ होता। और इसके अंदर ये सारा निज़ाम होता है कि ये आपका 3 से 8 डिग्री सेंटीग्रेड तक जब आपका टेम्परेचर सेट हो जाएगा अंदर मटेरियल का, तो ऑटोमेटिकली ट्रिप कर जाएगा। इस मशीन को हासिल करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करें। बहुत शुक्रिया।